जय सिया राम दोस्तों। तो हमारे यहाँ इस प्रकार से बाइक का काम होता है भाई। क्लीनिंग आप देख सकते हैं और इनकी भी देख सकते हैं भाई। इस तरह से क्लीनिंग होती है और इसके बाद हम फिट करते हैं गाड़ी को। ये गियर हमारा यहाँ लेबर फिक्स है। इंजन की लेबर है 2000 रुपये। किसी कोई भी बाइक चाहिए तो भाई अपनी गाड़ी का काम करवाना है तो करवा सकता है। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, भारत माता की जय।